हेलो दोस्त। अभी से थोड़ी देर पहले आरआरबी सिकंदराबाद में हमने वीडियो बनाया था। उसमें सीबीएटी से साइको टेस्ट में मैक्सिमम लोग क्वालिफाई चले गए थे जो टाइपिंग टेस्ट वाले में है। लेकिन ये वीडियो मुंबई वाले है। आरआरबी मुंबई में आपको समझा दूं कि कुछ अभागे हैं, 395 लोग अभागे इस मामले में नहीं कि उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। 395 लोग ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका सीबीएटी के अलावा टाइपिंग टेस्ट में नहीं हुआ है। और यहाँ पे एनालिसिस करेंगे तो कट ऑफ आप देखेंगे कि अपने आप कम हो जाएगा जब 30 तारीख को इनकी साइको है और 12 तारीख को टाइपिंग टेस्ट है। दोनों के बीच में 15 दिन का टाइम है। और अगर 15 दिन का टाइम है, 15 दिन में कितना प्रैक्टिस कर सकते हैं लोग आप समझ सकते हैं। या तो टाइपिंग करें या साइको टेस्ट की तैयारी करें। तो समझिएगा रिजल्ट में, इस रिजल्ट में हम मुंबई के एनालिसिस करेंगे। जहाँ पे यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो यहाँ से लेवल 6 का रिजल्ट यहाँ से ले लेंगे, जरा मेरा कर्सर दिख रहा है यहाँ से। उसके बाद यहाँ से लेवल 5 और 2 वाला डाउनलोड कर लेंगे, जैसा कि पहले वीडियो में किया है। डाउनलोड कर लिया मैंने। डाउनलोड करने के बाद इन सारे रिजल्टों में से हम टोटल नंबर कैंडिडेट ले लेंगे। सीबीटी 2 की बात करेंगे, आपका सीबीएटी की बात करेंगे तो यहाँ पे हम रिजल्ट पीडीएफ खोलेंगे और पीडीएफ से टोटल कैंडिडेट देख लेंगे आपको समझाने के लिए। ऐसे तो आपको पता ही है, आप लोग जानते ही हैं कि क्या कितने कैंडिडेट हैं मुंबई में। तो मुंबई में साइको टेस्ट वाली पोस्ट बहुत कम है, यानी स्टेशन मास्टर की बात करेंगे तो 465 पोस्ट मात्र है, जिसके कारण से यहाँ पे साइको टेस्ट में 3700, यहाँ से देखिएगा नीचे आएगा, छोटा भी दिख रहा होगा, 3700 कुछ लोगों का सिलेक्शन हुआ है। यही चीज़ आपको वेरीफाई भी कराएंगे। एक मिनट, यहाँ से 3700 लोगों का 3700 कुछ लोगों का सिलेक्शन हुआ है। चलिए पीडीएफ में मैं डायरेक्ट दिखा दूंगा, आप बाकी वेबसाइट से देख लेना। उसी तरह अगर बात करेंगे लेवल 5 में, तो लेवल 5 में यहाँ पे पोस्टों के टाइपिंग वाले टेस्टों का पोस्ट की संख्या 1264 है। उसके लिए 11,204 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। और लेवल 2 में उसी तरह बात करेंगे तो 633 पोस्ट है, उसके लिए 5,312 कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं। अब इन तीनों का गेम समझते हैं। गेम समझने के लिए मैंने जैसे सुबह बताया था, आते हैं एक्सेल शीट में। एक्सेल शीट में जैसे हमने सुबह बताया था वैसे ही यहाँ भी रहेगा, कोई चेंज नहीं है यहाँ पे, बस कलर चेंज है। आरआरबी सिकंदराबाद से मुंबई आ गए। यहाँ पे लेवल 5 वाले कैंडिडेट है, जिनकी हम अगर कहें टोटल संख्या तो लेवल 5 में सबसे ज़्यादा कैंडिडेट है, 11,000 है। कैसे हम आपको दिखा पाएंगे, देखिए यहाँ से एक, देखिए यहाँ से सीरियल नंबर चल रहा है 1 से ऊपर, जो कोने में हम 1 नंबर से देखेंगे और इसको देखेंगे नीचे तक। नीचे तक मैं सेलेक्ट करके आऊँगा तो रोल नंबर कहाँ तक है, 11,020 तक। यानी आप समझ सकते हैं 11,020 तक। अगर एक मिनट, कोने में आपको दिख नहीं रहा होगा, एक मिनट यहाँ से दिखा दो। हाँ, यहाँ देखिए 11,020 तक लोग सेलेक्ट हुए हैं और 11,020 टाइपिंग टेस्ट में है, यानी टोटल 11,200 कुछ कैंडिडेटों का टोटल यहाँ पे लिस्ट है। बीच में 204 कैंडिडेटों का लिस्ट है। बीच में आप ऊपर नीचे देखेंगे तो एक आध नीचे भी होगा, 204 तो है, 5 तक होना चाहिए, यहाँ तक देखिए। तो ये लिस्ट हो गया आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए 5 वाला का। उसी बाद अगर इसी में कम कर देंगे तो आपका आ जाएगा लेवल, एक मिनट, लेवल कितने वाले कैंडिडेट आ जाएंगे। अगर 5,000 पे आ जाएंगे तो लेवल 4 वाले, एक मिनट मैं ऊपर कर रहा हूँ स्लाइड जल्दी के लिए, एक मिनट। 5,000 पे आएंगे, सीरियल नंबर आप खाली देखते रहिएगा। अभी हम 7,000 के आसपास है। 5,000 पे आएंगे तो 5,000 में हमें लेवल दिख जाएगा। और एक मिनट, हाँ आ गया है, लगभग आ गया है। यहाँ देखिए, यहाँ से 5,274, यानी कह सकते हैं कि जो कैंडिडेट है उसकी इसमें लिस्ट आ गई। उसके बाद लेवल साइको में यहाँ बहुत कम कैंडिडेट है, लेकिन यहाँ ग्रीन की संख्या बहुत दिखेगा। जैसे ही आप 3,000 की तरफ आएंगे, एक मिनट, 3,000 की तरफ मैं तेजी से आता हूँ, एक मिनट, 4,000 हो गया, 435, देखिए यहाँ पे 3700 कुछ रिजल्ट है, यहाँ पे 3783 रिजल्ट है। तो देखिए साइको टेस्ट में एक चीज़ आपको दिख रहा होगा, सारा ग्रीन कलर दिख रहा होगा, ऊपर से नीचे तक जितने भी कैंडिडेट है सारा ग्रीन है। और ग्रीन के मतलब क्या है, डुप्लीकेट रिजल्ट। अब इसको जल्दी से डुप्लीकेट रिजल्ट समझाने के लिए आपको ऊपर ले चलते हैं। एक मिनट, इसे ले लेते हैं, आपको 1 सेकंड में ऊपर ले लेते हैं रिजल्ट के एक्सेल सीट के टॉप भाग में। तो यहाँ देखिए सीबीएटी में देखिएगा ना तो सारा ग्रीन है, यानी 3700
कुछ रिजल्ट है, यानी 3700 कह सकते हैं, 3700 प्लस रिजल्ट 3783 3800 रिजल्ट में से टोटल 3400 लोग कैंडिडेट हैं जो क्वालिफाई कर चुके हैं टाइपिंग टेस्ट में भी, यानी उनका नंबर डुप्लीकेट है। ये कैसे पता करा, मैंने यहाँ पे देखिए हमने फार्मूला लगाया। फार्मूला क्या लगाया, ये काउंट वाला फार्मूला, जैसा कि आपने देखा होगा मैं सिकंदराबाद वाला वीडियो में बनाया था, इसमें भी बना दे रहा हूँ काउंट वाला। तो ये काउंट हम अगर करते हैं तो यहाँ पे देखिए, ये काउंट का देखिए, यहाँ पे काउंट के लिए ये फार्मूला लगा है। इस काउंट वाले फार्मूला को हम एक बार रन कर देंगे। तो रन कर दिया मैं, 1 मिनट रन कर दिया, तो देखिए 3021 कैंडिडेट हो गए। लेवल 6 से लेवल 2 में मात्र 167 कैंडिडेट है, और वो आप गिन सकते हैं। और अगर यहाँ पे कहें कि यहाँ पे लेवल 5 से लेवल 2 में कोई कैंडिडेट नहीं, लेवल 2 से 5 में कोई कैंडिडेट नहीं। कुछ लोग कहेंगे कि ये एक्सेल वर्किंग है या नहीं वर्किंग है, तो मैं 1 नंबर 2 नंबर चेंज करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे लेवल 6 में ये देखिए नंबर 73 है। यहाँ पे 73 के जगह पे मैं एक कुछ लिखूँ, यहाँ पे मैं 73 के जगह पे यहाँ पे कुछ लिखता हूँ। 1 मिनट, मैं 73 तो रहने देता हूँ, इसके साथ एक डिजिट और 2 बढ़ा देता हूँ, 1 बढ़ा देता हूँ। ये मैच ग्रीन से हट जाएगा। 1 मिनट देख लीजिएगा, 1 मिनट, 1 मिनट, देखिए ये हो गया वाइट। वैसे ही 80 वाला को नंबर को मैं 80 पे 0 दे देता हूँ, या कोई और दे देता हूँ, नंबर अब चेंज कर देता हूँ, 2 लिख देता हूँ। तो ये क्या हो जाएगा, 1 मिनट, जैसे ही कर्सर हटाऊंगा 80 हट गया कलर से। और यहाँ पे कलर जो हमारा संख्या था 21 वो चेंज हो गया, यहाँ पे 67 था वो चेंज हो गया, यानी जो कैंडिडेट दूसरे में क्वालिफाई कर रहे थे वो चेंज हो गया। और फिर से मैं इसको आपको वेरीफाई करने के लिए यहाँ से 0 हटा देता हूँ। 1 मिनट, अपने आप ग्रीन होता है, नहीं होता है, हो गया ग्रीन, यानी रोल नंबर डुप्लीकेट हो रहा है। 80 में भी 0 हटा दे रहा हूँ, ये भी आपके ग्रीन हो गया। ओहो, तो समझ सकते हैं कि संख्या कैसे वेरी कर रहा है। उसके बाद अभी आगे बात करेंगे वीडियो में। उसके बाद अगर आपको लाइव देखना है तो देखिए, लाइव हमने ये रखा है फ्रेश डाटा, इसमें ना कोई फार्मूला है, ना कोई डुप्लीकेसी है, ना कोई कलर है, केवल ये रोल नंबर 5 लेवल में जितने पास किए हैं, लेवल 2 में जितने पास किए हैं, सीबीटी में पास किए हैं, उसको मैंने टाइप कर लिया है। कहाँ से, जो आपके एक पीडीएफ रिजल्ट दिया है उसी को मैंने टाइप कर लिया है। अब टाइप करने के बाद इसमें से देखिए, मैं टाइप कर तो लिया हूँ, लेकिन इसमें हमें डुप्लीकेट दिखाना है आपको कि कितने नंबर 1 से 2 जगह आ चुके हैं। तो देखिए मैं सारा को सिलेक्ट कर लिया जितने थे। इसमें हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाएंगे, यहाँ से न्यू रूल में जाएंगे। न्यू रूल में हमें यूनिक कैंडिडेट या डुप्लीकेट वैल्यू पता करना है। आपने आंदोलन भी चलाया था भाई कि 1 कैंडिडेट 1 स्टूडेंट, तो हम यहाँ रिजल्ट में भी उसी का सहारा लेते हैं सर्च करने के लिए, गलत बताने के लिए नहीं। तो यहाँ पे हम सर्च करने के लिए ले लेते हैं, इसकी वैल्यू ले लेते हैं। मुंबई है तो कोई और ले लेते हैं, येलो ले लेते हैं, ग्रीन में तो हमने दिखाई दिया है। और ये वैल्यू हम इस पर अप्लाई कर देते हैं। अप्लाई करने के बाद फाइनल इसे ओके कर देते हैं। जितने भी डुप्लीकेट रिजल्ट होंगे येलो कलर में आपको आ जाएंगे, और जितने भी सारे येलो में आ गए तो आपको दिख रहा है कि जो जो कैंडिडेट डुप्लीकेट है सारा येलो हो रहा है। यानी सबसे ज़्यादा सीबीएटी में कैंडिडेट येलो है, जो आपके लेवल 5 में ज़्यादा है, यानी 3221 कैंडिडेट, और 167 कैंडिडेट लेवल 2 में है। तो लेवल 2 में येलो देखिएगा कभी कभी आ रहा है बीच वाले लाइन में, और फर्स्ट वाले में ज़्यादा है, और सीबीएटी में सबसे ज़्यादा है। अब इसको कहिएगा कि इसको फार्मूला कैसे लगाए, कि हम कैसे काउंट कर ले, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था काउंट करने के लिए। देखिए इसमें कंडीशन होता है फार्मूला का। तो देखिए काउंट हमने लिया है, यहाँ पे देखिए हमने फार्मूला लगा रखा है ऑलरेडी यहाँ पे। तो एक देखिए काउंट, और काउंट के बाद जो आपको हमें सर्च करना होता है वो करना होता है। तो 1 मिनट, मैं इस फार्मूला को यहाँ से ले लेता हूँ। 1 मिनट, यहाँ पे फार्मूला में मैं चेंज कर देता हूँ। यहाँ रेफरेंस वैल्यू कह रहा है, वैल्यू हम आपके सामने, 1 मिनट, इसको हम पूरा ही डिलीट कर देते हैं ना, तो आप समझ लीजिएगा, पूरा समझ सकते हैं, जैसा कि मैंने सुबह भी लोगों को बताया था। तो ये फार्मूला पूरा, 1 मिनट, गलत बताएगा ऐसे, सॉरी, ये भाग रहा है पीछे। मैं इस फार्मूले को 1 मिनट पूरी तरह से डिलीट कर देता हूं। देखिए
पूरी तरह से डिलीट कर दे रहा हूँ। इस फॉर्मूले को भी पूरी तरह से डिलीट कर देते हैं, इसको भी डिलीट कर देते हैं। अब देखिए मैं एक्चुअल रियल में कैसे काउंट करेंगे, क्या लगाएंगे, पहले हम इक्वेशन बराबर का लगाएंगे, उसके बाद काउंट का लगाएंगे, उसके बाद एक ब्रैकेट देंगे, उसके बाद हमें डाटा मैच कराना है, उसके लिए मैच का फॉर्मूला देंगे, फिर से ब्रैकेट देंगे, और जो हमें सिलेक्ट करना है उसको वैल्यू ले लेंगे। तो हमें D2 में कॉलम हमें पता है, D2 में कॉलम हमें सारा ले लेना है। तो D से शुरू करेंगे, D2 से। तो D2 हमारा किसका है, साइको टेस्ट का डाटा है। इसके बाद हम इसे एक इससे ले लेंगे, बराबर के डॉट डॉट से ले लेंगे। इसके बाद हमें जिस लेवल से कंपैरिजन करना है, यानी लेवल 2 से करना होगा तो लेवल 2 से, लेवल 5 से करना होगा 5 से। तो लेवल 2 का हमारा यहाँ पे देखिए C है, और लेवल 5 के लिए B है, और यहाँ पे D है। तो D को हमने सेलेक्ट कर लिया। D की डाटा D2 नहीं, कितने तक नीचे हमें सेलेक्ट करना है। टोटल डाटा अगर काउंट हमें करना है तो टोटल के लिए लेना पड़ेगा, तो नीचे तक हमें लेना पड़ेगा। हमें पता है साइको में 3783 रिजल्ट है, तो मैं 3783 से ज़्यादा थोड़ा ले लेता हूँ कि कोई डाटा छूट न जाए। 3700 के बदले हम 3800 डायरेक्ट ले लेते हैं। एक मिनट, D2 के 3800 तक ले लेते हैं हमने। D2 हटा देंगे, 3800 तक ले लेंगे डाटा ये। उसके बाद हम एक ब्रैकेट लगाएंगे, फिर हमें कंपेयर करना है किससे, C से। तो यहाँ पे हम C ले लेंगे, C2 के डाटा से ले लेंगे। C2 में रिजल्ट कितने हैं, हमें रिजल्ट पता है C2 में करीब 5352 है, तो हम इसमें 5400 ले लेंगे, क्योंकि हमें एक भी डाटा छोड़ना नहीं है। तो हमें इसे 5400 लेना पड़ेगा, किसके लिए, C का। अब इतना ले लिए। इसके बाद हमें क्या कराना है, मैच को काउंट करना है। तो मैच को काउंट करने के लिए हमें 0 की फार्मूला लगानी पड़ती है एग्जैक्ट मैच के लिए। वो हमने 0 ले लिया यहाँ पे, और 0 लेने का, एक मिनट, इधर आपको राइट साइड में मैच दिख रहा होगा 0 के लिए। और इसको हम क्या करेंगे, इससे करेंगे ब्रैकेट को एक बार बंद, 2 बार बंद, और 2 बार बंद करने के बाद हम इसे, हमारा फार्मूला बन के रेडी तैयार है, और इसे कर देंगे हम इंटर। और इंटर करेंगे तो देखिए लेवल 167 कैंडिडेट जो हमने ये पहले काउंट में दिखाया था कि 167 कैंडिडेट किस में से किस में है, आपके साइको टेस्ट से लेवल 2 में है, वो यहाँ पे आपको काउंट करके आ गया है। सेम वैल्यू आप यहाँ से ये कॉपी कर लीजिए, यहाँ पे डाल दीजिए, यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं। लेकिन हम यहाँ पे हमें लेवल 5 से काउंट करना है, तो लेवल 5 का देखिए वैल्यू B है, तो यहाँ पे हमें लेवल 5 का वैल्यू यहाँ B में रिप्लेस कर देंगे। यहाँ से यहाँ पे हम फार्मूला में ही रिप्लेस डायरेक्ट कर देंगे, यहाँ से B2, और B2 के जगह पे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हमें, B, और संख्या देखिए 5400 रिजल्ट वहाँ था तो 5400 लेंगे, लेकिन यहाँ पे रिजल्ट 11204 है, तो यानी यहाँ पे हम 12000 लेना पड़ेगा, क्योंकि हमें टोटल नंबर को मैच कराना है। तो यहाँ हम टोटल ले लेंगे 12000 वैल्यू, और सेम फार्मूला को हम यहाँ पे 1200 हुआ 12000, और सेम फार्मूला को हम यहाँ से रन करा देंगे इस पे। एक मिनट, हाँ, सेम फार्मूला को रन करा देंगे तो हमें संख्या यहाँ मिल गया है, लेकिन अभी डिजिट बड़ा है। एक मिनट, इसको थोड़ा बड़ा कर लूँ। तो 3221 कैंडिडेट आपके CBT वाले लेवल 5 में है। उसी तरह लेवल 2 और लेवल 3 का रन कराएंगे, लेवल 2 और 3 का रन कराएंगे, कोई कैंडिडेट नहीं मिलेगा। मैं एक बार कॉपी करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमने पेस्ट किया, अब यहाँ पे फार्मूला हमें बदल देना है, हमें B2 के अगेंस्ट हमें ले लेना है C वाला। तो यहाँ पे हम C ले लेते हैं, जहाँ जो संख्या लिखा हुआ है C ले लेते हैं। 3800 कैंडिडेट है किस में, 5300 कैंडिडेट हैं C में, तो हम C के बदले यहाँ से 5300 के बदले 5400 ले लेंगे कैंडिडेटों का। एक मिनट, C का 5400, और फिर इसे रन करा देंगे। तो हम 5400 को रन करा दिए इसको लिखने के बाद, तो हमें एक वैल्यू मिलेगा 0, यानी लेवल 2 और लेवल 5 में कोई कैंडिडेट यहाँ पे लेवल 5 होगा, कोई इंटरचेंज नहीं है। और सेम अगर इसी को आपको देखना है लेवल 5 से लेवल किस में, यहाँ पे लेवल 5 हो जाएगा, यहाँ पे लेवल 5 है, लेवल 5 से 2, और यहाँ से 2 से 5। 2 से 5 करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, लेवल 2 से 5 करने के लिए इस फॉर्मूला में खाली हमें इसको रिवर्स करना पड़ेगा, ये तो संख्या को। तो मैं यहाँ से ले लेता हूँ, इसको यहाँ से कर लेता हूँ, यहाँ से यहाँ तक का ये वैल्यू कॉपी, और यहाँ कर देता हूँ पहले, इससे पहले
पेस्ट, और यहाँ पे एक दे देता हूँ ब्रैकेट, और ये जो पहले वाले वैल्यू है B2 वाले इसको कर देता हूँ बैक स्पेस से डिलीट। अब यहाँ से बैक स्पेस से डिलीट कर दिया, फार्मूला फिर से रेडी है और फिर से एंटर कर दूंगा। यानी लेवल 2 से 5 में और लेवल 5 से 2 में कोई कैंडिडेट नहीं है, आपके ये कैंडिडेट है। अब इससे डाटा क्या आपको मिलता है? इससे ये डाटा मिलता है कि जो कैंडिडेट 3000 रिपीट हो रहे हैं वो अच्छे स्कोर वाला कैंडिडेट है, और वो अच्छे वाले कैंडिडेट लेवल 5 में भी हैं, लेवल 3 में भी है और लेवल 2 में भी हैं, और अभी गुड गार्ड्स की पोस्ट आएगी उसमें भी जाएंगे। यानी कैंडिडेट का स्कोर रिपीट हो रहा है तो कट ऑफ पे इसका आंसर कम पड़ेगा। 30 तारीख को अगर वो साइको की तैयारी अच्छे से करके जाते हैं तो टाइपिंग टेस्ट 12 दिन में वो कंप्लीट, जनरली 99% लोग नहीं कर सकते, कुछ लोग तो होते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी, वो नहीं कर सकते। कंपटीशन 30 वर्ड पर मिनट और 25 वर्ड नहीं कर सकते, जिसके कारण से आरआरबी मुंबई में कह सकते हैं कि ये कंडीशन ऐसा बनेगा जिससे लगेगा कि कुछ लोगों को और होने का सिलेक्शन का चांस है। बाकी मैं एग्जैक्ट डाटा की नहीं बात कर रहा हूँ, जो डाटा है उस पर एनालिसिस करके बता रहा हूँ। बाकी कटअप जो मेरा कहने का कुछ लोगों का सवाल था कि इससे क्या अंतर पड़ेगा, सबको पता है कि CBT वाले 5 में है, 2 में है, लेकिन किसी को नहीं पता है कि कितना किस में है, और कितना किस में है इसका असर पड़ेगा कब, जब आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी तब। थैंक यू, धन्यवाद।